यो व्हाट्सअप कैसे सबसे लोग उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपका साथ मेरे चैनल माइक्रोप्लेस प्लेस पर। सो गाइस आज मैं पहली बार अपने चैनल पे खेलने जा रहा हूँ तो हम रखेंगे प्रैक्टिस है अब प्रैक्टिस क्वालिटी हाई रखते हैं वो। सो गाइस मैं पहली बार अपने चैनल पे खेलने जा रहा हूँ और वो मेरे इस घर से ग्रैनी चक्रवर्ती के घर से मैंने जिंदगी में कभी भी स्केप नहीं किया कभी भी। और आज हम ट्राई करने जा रहे हैं स्केप करना ग्रैनी चैप्टर 2 के हाउस से। Yeah bro, I'm pro, you know, day one, so easy peasy, no problem. मुझे एक दोनों को भटकाने की दोनों को नहीं मुझे एक बात बताओ, ग्रैंडपा को कान कब से आने लगा कि क्या भी ये देखो अच्छा आ गए हो। चलो थोड़ा अंदर रहते हैं, इधर ही रहने का ब्रो। वो मैं बजा के आ गया। ग्रैंडपा क्यों नीचे आ रहा है लेकिन उसको तो कान ही नहीं है यार। ग्रैनी जल्दी आ जा फिर मैं ऊपर जाता हूँ। आ गई ग्रैनी, आ गई ग्रैनी, आ गई। चलो ब्रो चलते ब्रो, अभी हम इधर से चलते। भागो भागो भागो। चलो ये चेक करते करते चलता तब तक डॉक्टर अरे देखता मैं आज कोई ना कोई तो स्किप करूँगा। अपने को नॉइस नहीं करनी सबसे पहली बात। प्लीज वेपन की मिल जाए, वेपन की है तो मुझे समझ में मिले। मेरा नसीब पहली बार कुछ अच्छा नहीं था लेकिन मैं पता डूबड़ा बंदा हूँ। चलो चलते हैं ब्रो। अब सालों को खुले में सालों को मार There you are. आजा ओके मजा मजा। अरे ओए बेबू किसने को बोला था सीरिया हो थोड़ा ब्रो सब छोड़ो। ग्रैनी को भी मार देता हूँ ब्रो मैं। ग्रैनी देखो ग्रैनी ये ग्रैनी आंटी मेरी गोली है बुढ़ी बुढ़िया गोली लेके जा रही थी मेरी। लेकिन वो सब छोड़ो यार। ग्रैंडपा शिट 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 यार मुझे उसकी सिक्योरिटी की चाहिए थी पर वो इधर रेंच है। मैं सही है तो इधर भी ऐसा भी रहता है ना तो भूल ही गया यार। ना नुबड़ा था बंदा हूँ यार। ड्रॉप कर देता इधर। मैं याद रखना हमने इसको इधर ड्रॉप किया है वो ठीक है। अभी चलते ब्रो अभी हो तो किधर जाना सिक्योरिटी की तो है ही नहीं आपके पास। वो तो फ्लायर्स है ब्रो में कौन सा सिक्योर डोर से वगैरह कौन सा यार वो मुझे बाहर जाने में डर लग रहा है। कोई आना जाए यार, कोई आना जाए, कोई पैदा ना हो चुका हो। इधर बाकी कुछ नहीं सिर्फ क्रोबार के अलावा। ऐसे खेलते रहते शुरू करते कोई तो है तो हम सकता है और बेचारा मर जाए हमें उसकी याद सकता है। रात में भी हमको नींद ना आए और अगर थोड़ी दिन तक वीडियो नहीं आई तो समझ जाना। और इस समय मेरे हाथ में रॉड है तो मैं वो निकाल नहीं दे रहा हूँ ठीक है। मिरर
तेरी याद मुझे ऐसा तड़पती है, मुझे वीडियो बनाने में मजबूर कर रहा है ऐसा। तो यार कोई तो आ जा। अबे बुड्ढे तू तो आ जा। बुड्ढा ग्रैनी आई, ग्रैनी आई। हेलो ग्रैनी। मार दिया। ओह मैं पागल हूँ। शिट यार शिट। मैं पागल, कसम मैं पागल हूँ कसम से। चलो ब्रो मैं आप देखा था। चलो चलते हैं बहुत जल्दी से, छोड़ो सालों को। थोड़ा सा डर तो लग रहा है कि चलो चलते। अभी किसी के बाप से डर लगता है, वो बात है कि मैं अपने पापा से डरता हूँ। लेकिन इस जंगल की तरह वो कोई पीछे से आके धक्का ना कर दे, ठीक है? कोई पीछे से आके धक्का ना कर दे। चलो ग्रैनी को बुलाते हैं। आजा आजा ग्रैनी, आजा आजा। आगे ग्रैनी इधर हुई है, ग्रैनी आवाज इधर हुई है। आज ना गाइस हम ग्रैनी के साथ खेलते। चलो hide and seek. ये बुड्ढा, ये बुड्ढे देखो गाइस अभी ग्रैनी आएंगे वक्ते वक्ते। 3 2 1 ग्रैनी आ गई। ने 3 2 बोलो जैसे वैसे ही ग्रैनी आ गई। 3 2 1 नहीं आई। अब जाएंगे, अब आएंगे। 3 2 1 देखा। ये स्टंगन खाएंगी। बुड्ढा किधर गया बे वो कि मेरे को सिक्योरिटी की लेनी है बे। क्या बुड्ढे बुड्ढे अबे ओ बुड्ढे। Aha! बुड्ढे बुड्ढा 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 मजबूत हो गया। हाँ। चलो गाइस बुड्ढे को मारने चलता हूँ। ओ भाई मैं अचानक से डर गया यार। ओ भाई साहब। और कैसे अभी मैं वॉश ओवर कुछ नहीं कर रहा अभी। इस गेम में कब से ब्रो आने लगी एड्स वगैरह। ब्रो कसम में डर गया बेटे। अचानक से आके धक्का कर दिया साले बुड्ढे ने। बुड्ढे तेको तो देख लूंगा साले। कंगन की मार भूल गया ना बुड्ढा। तो आप देखा ना ताव। चलो ऊपर चला गया वो बंदा। एक बंदा था एक बार था एक बंदा जो था बड़ा गंदा और छिपने चलेगा इधर। चलो गन खेलते चलो ब्रो। ओ यार ए ग्रैनी आई एम हियर। Why taking fear? Why you taking fear? I am here. क्या हुआ ग्रैनी? चलो गाइस ग्रैनी के साथ खेलता है। चलो गाइस ग्रैनी के साथ ऐसे खेलते। चलो आजा ग्रैनी। अंदर नहीं हो रहा था मैं। शिट आजा आजा ग्रैनी, आजा आजा ग्रैनी, आजा आजा। देखो गाइस मैं ग्रैनी के सामने खड़ा हो गया। ग्रैनी मुझे मार भी नहीं सकती। आजा आजा ग्रैनी, आजा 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 आजा। शिट डे 4। शिट यार मैं क्यों मस्ती कर रहा हूँ यार। मैं क्यों मस्ती कर रहा हूँ। शिट बे यार। चलो ब्रो ये डे 4 है अपना। उसके बाद लास्ट डे होगा अपना। चलो मैंने स्केप करने के लिए कुछ अभी ढूंढा नहीं है। चलो अभी ढूंढना शुरू कर देता हूँ। पहले
ओ भाई लास्ट डे, ओ भाई यार लास्ट डे यार, शिट पीछे आ यार, ऐड क्यों आ रही है यार, समझ नहीं आता ये ऐड। मैं वीडियो बना रहा हूँ बे, नहीं अरे मैं वीडियो बना रहा हूँ। लिव ऑन द लास्ट डे, मम्मी रे, मतलब मैं एटलीस्ट कुछ तो ढूंढा था ब्रो, लेकिन मैंने अभी कुछ नहीं ढूंढा। चलो चलते हैं, देखो मैं डायरेक्ट ऊपर जाऊंगा। मैंने लास्ट टाइम कुछ क्या गलती क्या की थी, लेकिन मुझे ये नहीं पता। बस ये तो मैं ठीक से चल भी नहीं पा रहा हूँ, मुझे ग्रैनी लंगड़ा कर दिया। ठीक है फंसा गई, शिट, ओ भाई नहीं ना ब्रो, ये क्या, ग्रैंडपा मैं तेरा भाई हूँ यार, ग्रैंडपा मुझे माफ कर दे, मैं तेरा भाई हूँ यार, ग्रैनी मैं तेरा भाई हूँ। हाँ गेम ओवर। वे यार मैं एटलीस्ट कुछ तो चीज़ें ढूंढता था, लेकिन अभी मैंने कुछ तो ढूंढा, टाइम पास कर रहा था, क्या बोल। ये सारे बुड्ढे और बुढ़िया को मैं मारूंगा, नेक्स्ट वीडियो पक्का इनको मारूंगा, मैं ना मारूंगा तो मेरा भी नाम इज्जत नहीं, मैं और मेरे चल कर माइक्रो प्लेस नहीं। ठीक है ब्रो, रुको इसमें एक शेयर बना रहा हूँ। ग्रैनी तूने जो मुझे मारा उसका मीट पकड़ के खा, ग्रैनी जो तूने अभी मुझे मारा उसका तू मीट पका के खा और मेरा इंतजार करियो। यार आगे की लाइन भूल गया यार, अबे यार आगे की लाइन भूल गया। चलो गाइस छोड़ो, इस वीडियो के लिए इतना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर भी कर देना। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए